हेलो एवरीवन। जय श्री राम, बजरंगबली की जय, एंड न्योन हैसेयो एंड वेलकम बैक इन माय अनदर मॉर्निंग रूटीन ब्लॉग। सो गाइस, दिस इज अ साइलेंट, बिल्कुल खामोश ब्लॉग है। Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
मॉर्निंग एवरीवन। सो गाइस, सुबह का सारा काम हो गया है और पीछे कुछ ना कुछ बेचने ही आ रहा है। और अभी चलिए फूल तोड़ते हैं और उसके बाद पूजा करते हैं, उसके बाद ब्रेकफास्ट करेंगे। यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी हो रखी है, देख रहे हैं पीछे हवा बिल्कुल नहीं चल रही, जिसके कारण बहुत ज़्यादा गर्मी है। आज सच में रिकॉर्ड तोड़ा है शेखपुरा में। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. फ्रेंड्स, गर्मी के इस मौसम में फ्लावर कम है, लेकिन जहाँ पर फ्लावर है वहाँ तक हम पहुँच ही नहीं सकते। ये देखिए यहाँ पर फ्लावर है, इतना ऊंचा तो भाई नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स दिमाग लगाते हैं और ये फूल तो मैं तोड़ कर रखूँगी। और ये आ गया फूल, अब कैसे तोड़े? तीसरा हैंड कहाँ है? ये रहा तीसरा हैंड, यानी कि दिमाग। और ये रहा 2 फ्लावर, तीसरा हैंड लगाकर, थर्ड हैंड और फ्लावर। तो चलिए चलते हैं, ये जो हुआ है इसी से। आज तो मज़ा आ गया गाइस, बंदर बन गए थे। हे गाइस, अभी लगभग 10 बज रहे हैं और पीछे आपको बच्चे की रोने की आवाज़ आ रही होगी, जो कि स्कूल जा रहा है और कह रहा है कि हम स्कूल नहीं जाएंगे। सो गाइस, इस तरह से आज का सुबह का ये रूटीन ख़त्म हुआ। और आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और प्लीज़ सब्सक्राइब और दोस्तों को भी शेयर कर मेरे चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट करिएगा। तब तक के लिए बाय गाइस, अपना ख्याल रखिएगा। और अगेन फिर से मैं भूल गई, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कैसे हैं। और इसी तरह से अभी मॉर्निंग का समय है, चिड़ियों की चहचहाहट आपको सुनाई दे रही होगी क्योंकि मैं बागान में हूँ। और इसी के साथ तब तक के लिए बाय गाइस, आप लोग अच्छे से रहिएगा और मेरे वीडियोस को देखते रहिएगा। बाय। I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.